ورزش بے حد ضروری ہے اور اس کی جو فضائل اور اس کی جو فائدے ہیں وہ احادیث میں الحمدللہ ہم کو متواتر ملتے ہیں. اس پر مزید گفتگو تو پرسنل کی جا سکتی ہے. ویسے ورزش کے فوائد اور اس کی اہمیت پر ایک کتابچہ بھی ہے, انشاءاللہ وہ کتابچہ اگر آپ پاس ہو تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. یہ روزانہ کی ورزش کے کچھ آئٹمس ہیں. اس میں کمی زیادتی ہو سکتی ہے, ہر کوئی اپنے طور پر اس میں زیادہ کم کر سکتا ہے. میں آپ کو جو جس کو مجھ کو اچھے لگے ہیں میں ان کے وہ آئٹم آپ کو بتا رہا ہوں. یہ اس میں ہر کوئی کر سکتا ہے, مطلب خواتین بھی, بچے بھی, ضعیف بھی, جوان بھی, ظاہر آرام سے کر سکتے ہیں. اس میں لیٹ کر, بیٹھ کر, کھڑے رہ کر یہ آئٹمس ہیں. دس دس دفعہ یہ آئٹمس کرنے ہیں. تو پہلے آئیے ہم شروع کرتے ہیں. تو پہلے تو سکون سے لیٹ جائیے, قبلہ کا اہتمام کیجیے کہ قبلے کی طرف آپ کے پیر پڑوں, آپ پورا سکون سے آرام سے بغیر ٹینشن کے ریلیکس ہو جائیے, بالکل ریلیکس. اگر آپ یہ ورزش اپنے گھر کے اوپر ٹیرس پہ کر رہے ہوں تو بہت اچھا ہے, 30% زیادہ فائدہ ہے بند کمرے میں کرنے کے. لیکن ظاہر ہے اگر ٹیرس پہ کر رہے ہوں تو اس کا اہتمام کیجیے کہ کسی کی بے پردگی نہ ہو. اب آپ دیکھیے کہ یہ ہاتھوں کو آپ پہلے یہاں ایسا سائڈ میں رکھ لیں, رائٹ, بالکل ریلیکس رہے. اور صرف یہ جو ہے غور سے دیکھیے, یہ جو میں کر رہا ہوں پیر آگے پیچھے کریں, پنجے پیر کے پنجے اس طرح سے, یہ 10 دفعہ کریں اس طرح سے, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد یہ بایاں پیر یوں کھڑے کر لیں گھٹنوں سے. اب یہ پیر ایسا اٹھائیں کہ گھٹنے کے پاس سے یہ نہ مڑے, سانس روک لیں اور یہ پیر بالکل سیدھا لے آئیں. عمود جیسے گرا رہے ہیں پرپینڈیکولر ایسا کچھ دیر رکھیے, پھر آہستہ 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 اس کو نیچے لے جائیے. یہ ہو گیا ایک. اس طرح سے 10 دفعہ کرنا ہے. سانس چھوڑ دیجیے, دوبارہ دیکھیے, سانس روک لیجیے, اس کو اٹھائیے, گھٹنے سے پیر آپ کے نہ مڑے, سیدھا یہاں کچھ دیر رکھیے, پھر آہستہ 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 لے جائیے. دو ہو گئے, ایک دفعہ اور دیکھ لیجیے, یا پیر بالکل سیدھا رہے, مڑنے نہ پائے, ایسا لا کے سیدھا یہاں تک رکھے, بس ادھر زیادہ نہ لے جائیں, بس سیدھا عمود. اور اس کے بعد آہستہ آہستہ واپس. یہ ہو گیا سیدھے پیر. سیدھے کی زیادہ اہمیت ہے تو سیدھا پہلے, اب بائیں پیر لیفٹ, اس کو بھی آپ سانس روک لیں اور ایسا اٹھائیں, یوں رکھ لیں, پھر آہستہ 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 لے لیں. اسی طرح سے ایک دباؤ دیکھ لیجیے, گھٹنوں کے یوں نہ ہو, ایسے یوں نہیں ہو پیر, بلکہ گھٹنوں کے پاس پیر موڑے نہیں, ٹھیک ہے. یہ ہو گیا دونوں اس طرح سے. اس کے بعد آپ تھوڑا پلٹ جائیے اور اونا لیٹ جائیے, یہ دونوں ہاتھ اپنے پیروں کے نیچے لے جائیے, ٹھوڑی یوں رکھیے, ٹھیک ہے, اور سیدھا پیر پہلے تھوڑا اٹھائے, سانس روک لیجیے, ایسا 10 دفعہ, پیر ٹکنے نہ پائے, پنجاب پر ٹکنے نہ پائے, ایسا ایک. اسی طرح سے بایاں پیر نیچے تک لے جائیں, ٹکنے نہ دیں, سانس روکے رہے.
इस तरह से 10-10 दफा करें, फिर उसके बाद यूं उठे, ज्यादा न उठे। देखिए गौर से, फिर से ये सामने देखेंगे और बस ऐसे, जहां तकलीफ होती है वो ज्यादा, उससे ज्यादा न जाए। फिर से देखिए, इस तरह, ठीक है। और एक दफा देखिए, तो हम इसको कर सकते हैं 10 दफा की। इसके बाद पेट कम करने की बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, हाथ यूं रखिए, कोहनी नीचे टिकी रहे और पैर खड़े रख कर उसको यूं उठाइए और सामने देखिए, ज्यादा कमर न उठाइए, कमर यूं रहे बस। एक इसको आप जितनी दफा कर सकते हो कि 10 दफा 5 दफा जैसे, फिर से देखिए, सांस छोड़ दीजिए। देखिए ये ऐसा यूं मत कीजिए, यूं ये नहीं, बल्कि यूं इस तरह से, तो इस तरह से मान ये आप पलट जाइए। इसके बाद सीधा लेट जाइए और एक पैर ऐसा उठाइए, नीचे टिकने मत दीजिए, सांस रोके रखिए, 10 दफा पैर टिका दीजिए। अब बायां पैर फिर से सांस रोक लीजिए, एक गिन दिन में 10 दफा योगदान। अब इसके बाद दोनों पैर यूं उठा लीजिए और कमर को यूं उठाए जितना उठा सकते हो, ठीक है। दोबारा देखिए, सांस रोक लीजिए, सांस पूरी तरह छोड़िए, फिर से देखिए, सांस इतनी जोर से छोड़िए जरूर, जितनी आप सांस ज्यादा छोड़ेंगे पूरी ताकत से तो उतनी फ्रेश है और आपके फेफड़ों में जाएगी। ये देखिए, आवाज आए बाकायदा सांस छोड़ने की, प्रसन्न न हो लेकिन आवाज आए, ओके। अभी जब आप ये लेट करोगे, एक एक्सरसाइज बहुत अच्छी बताते हैं हम, वो भी अगर आप कर सकते हो तो बहुत अच्छा है। तो ये देखिए रोल्स, ये इस तरह से हाथ मोड़ ले, सांस रोक ले, पैर यूं ना हो, पैर सीधे रहे, इस तरह से और वापस है। तो बहुत अच्छी एक्सरसाइज है पेट के कम करने की। दोबारा देखिए, अब ये जैसा जितना बड़ा पेट रहेगा तो ऐसा उठना मुश्किल आएगा, लेकिन जब हम आदि जाएंगे तो जिसम इतना फ्लेक्सिबल हो जाता है कि आप कर सकते हैं। अगर नहीं उठ पा रहे हैं वहाँ तो थोड़ा सा इस तरह से लीवरेज दे के कर सकते हैं। देखिए मैं दोबारा बताता हूँ, सांस रोक लीजिए, कोशिश कीजिए कैसे यूँ उठ जाए, अब नहीं उठ पा रहे हैं तो थोड़ा सा पैर उठाइए और ऐसा ही जाइए, घुटने के पास से पैर आपका न मुड़े और वापस आ जाए। ये इस तरह से आप 5 दफा कीजिए। अब जनाब उठना है, इसके उठने में बहुत मजा आता है, हाथ पूरे से फैला दीजिए, सांस रोक लीजिए और यह आहिस्ता आहिस्ता हाथ उठाइए, यूं मिला के मत पकड़िए हाथों को, थोड़ा दूर रखिए,
पैर के अंगूठों को लगाइए इस तरह से, यहाँ से घुटनों से पैर न मुड़े इस तरह से, ये एक काम हो गया देना ठीक। अब यूँ कर दो ऐसे ही, अब आप ऐसा ही होते, अब ये पैर उठा के यहाँ रखिए सीधा पैर इस तरह से, अब ये पैर सब पूरी बॉडी रिलैक्स है रखे, अब ये पैर इसको यूँ होंगे इस तरह से, सिर्फ इस तरह से गर्दिश देंगे उसको क्लॉक वाइज 10 दफा समझ लीजिए ठीक है। फिर इसके बाद एंटी क्लॉक वाइज उल्टा ये घूमेंगे, तो पैर हमारा मुड़ने का भी रहेगा, खुदा नास्ता कहीं चलते हुए आपका पैर मुड़ जाए तो चूंकि पैर मुड़ने का आदि है इसलिए इंशाल्लाह तकलीफ नहीं होगी ठीक। ये था सीधे पैर, अब ये बाएं पैर ऐसा उठा के यहाँ रखिए इसको, बाएं पैर को ये पैर सीधा रखिए, एक हाथ यहाँ रखिए पंजों पे, दूसरा हाथ यहाँ रखिए और उसको इस तरह से गर्दिश दीजिए, सांस की कोई कैद नहीं है इसमें ठीक है। अब उल्टा घुमाइए इस तरह से, ये हो गया ठीक, 10-10 दफा हो गया आपके। इसके बाद आप ये पैरों को मिला लीजिए पंजों से, पंजों को ठीक है यूँ पकड़ लीजिए और इसको ज्यादा से ज्यादा पीछे ले जा सकते हैं, कमर को सीधे रखिए सामने देखिए और इसको मूवमेंट दीजिए इस तरह से, गर्दन चौकी भी न रहे, गर्दन सांस की कोई टाइम नहीं, इस तरह से इसको मिलाइए अब इसमें यह होगा कि ये पूरे जॉइंट्स खुल जाते हैं, बहुत अच्छा लगेगा, ये हो गए 10-20 दफा जितने दफा कर सकते हो लीजिए। उसके बाद पैर ऐसे फैला लीजिए जितना आप आराम से फैला सकते हो ठीक, पैर यहाँ से मोड़ने मत दीजिए। इसके बाद ये उंगलियाँ मिलाकर सांस रोक लीजिए और यहाँ लाइए, यहाँ रुकी वापस आइए, ये एक दोबारा देखिए, दो ऐसा 10 दफा करना है, तीन ठीक है। इसी तरह से बायां हाथ एक, वापसी में आप जैसे नॉर्मल आ जाते हैं वैसे आ सकते हैं। अब देखिए दोबारा हाथ यूँ नहीं जाएगा आपका, फिर हाथ यूँ भी नहीं जाएगा बल्कि उंगलियां मिली भी रहेंगी और ये यूँ जाएगा पूरा, कि पूरी आपकी ये स्ट्रेच हो रही है आपकी बॉडी। दोबारा देखिए ये हो गया, लेट कर बैठ कर ये हो गया, पैर मोड़ लीजिए सुकून से आपकी पालती मार के बैठ जाएगी, हाथ ऐसे रखिए यूं कीजिए, झटके से मत कीजिए, अगर खुदा ना खास्ता स्पॉन्डिलाइटिस से मत कीजिए, डॉक्टर से पूछ के कीजिए, लेकिन अगर स्पॉन्डिलाइटिस नहीं है तो इंशाल्लाह ये वर्जिश के बाद आपको फिर नहीं होगी इस तरह से, पूरा पीछे ही वापस आए ये 10 दफा के लिए। उसके बाद आप जैसे सलाम फेरते हैं लेकिन आंखें मन मन की चीजें देखिए, एक कुछ देर रुकिए, दो तीन चार पाँच छः, इस तरह से दोनों तरफ 10-10 दफा का एहतमाम कीजिए, ये जहाँ बैठ कर हो गए
अब आप गौर कीजिए कि जिस्म के हर जॉइंट को इसमें आप हरकत दे रहे हैं, उसको स्ट्रेच कर रहे हैं। इवन आँख के भेले जो हैं अपने आई बॉल्स, उनकी भी वर्जिश जब आप यूँ कर रहे हैं, तो आँख के ढेलों की भी वर्जिश है। देखिए अब आप खड़े हो जाए, खड़े होने के बाद आप पैरों को यूँ रखिए, थोड़ा सा बेंड कीजिए पैरों, पैर यूँ मत कीजिए, सीधे मत रखिए बल्कि पैरों को बेंड कीजिए। इससे क्या होता है कि आप जहाँ चाहे वहाँ अपने बॉडी का वेट मुंतकिल कर सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर अब यूँ खड़े रहकर करें तो आप देखेंगे कि ज़्यादा वजन आपको गर्दन पे महसूस नहीं होगा, लेकिन जैसे ही आप पैर को यूँ कर देंगे अब आप देखिए आपकी गर्दन पे आपको वजन महसूस होगा। अभी जो मैं आपको विषय बता रहा हूँ बहुत अहम है। हाथ आपके यूँ लगे रहेंगे, पहले आप इस तरह से इस तरह से 10 दफा कर देंगे आप उल्टा, 1, 2, 3 झटके से मत कीजिए, बस सुकून से कीजिए 10 दफा। ये हो गया, ये आपकी गर्दन की हो गई। अब आपके शोल्डर्स की देखिए, ऐसा पैर वैसे बेंड रखेंगे, सांस रोक लेंगे और ये हाथ अलग नहीं रखेंगे बल्कि हाथ देखिए इसे हाथ मेरे यहाँ इससे मिले हुए रहेंगे। आप यूँ होने दें, दस दफा कीजिए। इसी तरह से अब आप उल्टा कीजिए, ऐसा राइट। अब गर्दन की हो गई, आपके शोल्डर्स की हो गई, ठीक है। अब ये तो बहुत मशहूर एक्सरसाइज है, 10 दफा कीजिए इसको। इसको यूं मत कीजिए, इससे स्ट्रेस नहीं आएगा। आप चाहते हैं कि स्ट्रेस आए, स्ट्रेच आए, आप यूं देखेंगे शोल्डर हाइट पे, शोल्डर हाइट पे जब आप आएंगे तो बॉडी का वेट आएगा उसके ऊपर। अब आप बहुत स्मार्टली अपने बॉडी की वेट का इस्तेमाल कर रहे हैं, पैरों को सिर्फ मोड़ के, ठीक है। अब इसके बाद आप थोड़ा पैर फैला लीजिए और यूं कीजिए, ये हाथ मोड़ेंगे, उंगलियां आपकी मिली गिर रही, गर्दन आपकी एक ही जगह रुकी रहे, ठीक है। और आप इस तरह से पूरा अपने आप को मूवमेंट दें, बेहतरीन एक्सरसाइज है। अब यूँ नहीं करें हम और न यूँ करें बल्कि हाथ यहाँ रहे हैं शोल्डर हाइट तक, ठीक है। इसके बाद जैसा बैठ कर करें, अब यहाँ पैर सीधे रख सकते हैं हम। अब आप जैसा बैठ कर किया आपने ऐसे खड़े देकर करें 10 दफा। पैरों को मोड़ने मत दीजिए, हाथों को पूरा उठाइए और स्ट्रेच कीजिए। देखिए और सांस रोकिए, सांस रोकिए, सांस रोकिए। ऐसा आप दोनों तरफ 5-5 दफा भी कर सकते हैं। देखिए और सांस छोड़ रहे हैं आप, 10 की गिनती पूरी की गई तो मतलब दोनों तरफ 5-5 दफा हो गए, ठीक है। इसके बाद आप पैरों को जैसा फ्री कर लीजिए या अभी थोड़ी देर वैसे ही रहिए, पर ये कीजिए इस तरह से दायरा बनाइए, ऐसा ही हूँ फिर उल्टा 10-10 दफा आप कीजिए इसको, ठीक है। इसके बाद आप
ये पैरों को यूं लेके आगे, एक दो, देखिए और से ये पैर सीधा, यहाँ से घुटने से ये पैर आगे हैं और घुटने से मोड़ हैं इस तरह से, यूं यूं नहीं करेंगे, ये पैर सीधा रखेंगे, बायां पैर सीधा पैर, ये देखिए ऐसे, इसी तरह से आप बायां पैर, अब ये पैर